मैंने जिंदगी में कभी किसी के लिए फेक केयर नहीं की। जो भी दिया है दिल से दिया है, चाहे वक्त हो, रिस्पेक्ट हो या अपना साथ। संस्कृत में एक शब्द है हृदय, मतलब दिल से निकली हुई सच्चाई। और जो चीज हृदय से आती है ना, वो कभी झूठी नहीं होती। आजकल लोग वर्ड्स बहुत बोलते हैं पर फीलिंग्स कम रखते हैं। कनेक्शन दिखाते हैं पर इंटेंशन साफ नहीं होता। इसलिए मैंने सीख लिया है, कम लोग रखो और सच्चे रखो, क्योंकि दिल से दिया हुआ कभी बेकार नहीं जाता। अगर तुम्हारा दिल साफ है तो फिक्र मत करो कौन समझता है कौन नहीं। एक दिन वक्त खुद बता देगा कि तुम्हारा दिल